दोस्तों यह बिल्ली का बच्चा जाल में फंसा रोड के किनारे पड़ा होता है। तभी वहाँ एक भला आदमी आता है और उस बिल्ली के बच्चे को जाल से छुड़ाकर अपने घर ले जाता है। दोस्तों यह आदमी बच्चे को घर ले जाने के बाद उसका ट्रीटमेंट करना शुरू कर देता है। दोस्तों इस बच्चे की बचने की संभावना बिल्कुल नहीं होती है, लेकिन यह आदमी बेचारा अपना पूरा एफर्ट लगाकर इस बच्चे को ठीक करने की कोशिश करता है। दोस्तों लास्ट में इस बच्चे के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आप शॉक्ड हो जाओगे। लेकिन उससे पहले अगर आप भी एनिमल से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फेवरेट एनिमल का नाम कमेंट करके जरूर बताएं। फाइनली दोस्तों यह आदमी अपनी पूरी कोशिश से इस बच्चे को बचा लेता है। अगर आपको इस आदमी की दरिया दिली पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना।